अरे भाई ये देखो यहाँ पर कितना बढ़िया बॉल आएगा यार। यार ये देखो यहाँ पर पिंक कलर, ब्लू कलर और व्हाइट कलर का बॉल है, ये कितना बढ़िया दिख रहा है। ये स्लाइम वाला बॉल है। और भाई भाई यहाँ पर कितना बढ़िया बढ़िया बॉल आ रहा है यार। ये देखो बहुत सारा बॉल आ रहा है। ये देखो भाई कितना बढ़िया दिख रहा है ये देखो कितना बढ़िया बढ़िया इसके अंदर बॉल आया, पिंक कलर और ब्लू कलर का बॉल। अब देखते हैं कौन सा कलर का आता है। देखना अभी बढ़िया आएगा। ये देखो फिर से पिंक कलर और ब्लू कलर। अरे यार ये तो बहुत सारा इसमें रख रहा है। अरे भाई इस गिलास को तो पूरा भर दिया। अब देखते हैं कौन सा कलर वाला आता है। अरे यार इसको कितना फाइन तरीके से इसको अलग कर रहा है यार। ये तो बहुत बढ़िया दिख रहा है भाई। ये बहुत बढ़िया तरीके से इसको अलग कर रहा है। ये देखो कितना